अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, आज ये डिफेंस में है एक दोस्त का सेटअप विज़िट करने के लिए। हारिस भाई इनका नाम है। तो ये वाला जो रास्ता है ये डिफेंस वाली तरफ से आता है और ये रास्ता आता है भट्टा चौक वाली तरफ से। तो ये देखें यहाँ पे दोस्तों एक बाइक खड़ी हुई है। ये बाइक तो मुझे देखी देखी सी कुछ लग रही है, कुछ आप गैस करें कि ये बाइक किसकी है। चलें ठीक है, आए अब हारिस भाई के सेटअप के अंदर चलते हैं। ये माशाल्लाह हारिस भाई का घर है। ओ ये देखें जी, यहाँ पे एक सरप्राइज़ हो गया। वो देखें सामने कौन बैठा हुआ है आपके लिए। यहाँ पे हारिस भाई भी हैं और शेख साहब भी हैं। अस्सलाम वालेकुम जी दोनों को। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है हारिस भाई, कैसी तबीयत है? अस्सलाम वालेकुम। क्या जी हारिस भाई, माशाल्लाह आपने पहले बताया था आप गारमेंट्स का काम करते हैं जी। तो ये बर्ड्स की हॉबी में किस तरह से एंटर हो गए? रिजवान भाई, गारमेंट्स का काम जो है वो बिज़नेस है और ये जो है ये शौक़ है। अच्छा। और बिज़नेस के साथ अर्निंग हो जाए तो वो सबसे अच्छा काम है। ठीक है। तो आजकल जो दौर चल रहा है उसके अंदर आपका जितना बड़ा मर्जी बिज़नेस हो, आपकी ज़रूरियात पूरी नहीं हो सकती। ठीक है। तो इस शौक़ के साथ जो है वो आपकी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरियात जो है वो पूरी हो जाती हैं। अच्छा, तो माशाल्लाह कितने अर्सा हो गया आपको? भजन मुझे रिजवान भाई तकरीबन इस हॉबी के अंदर 4 साल हो गए हैं। बजरी से मैंने स्टार्ट किया था। ठीक है। लेकिन उसको बेचने लगे, उसके बाप दादा ख़ानदान शजर नसब सब बताना पड़ता है। ठीक है। इसलिए वो शौक़ ख़त्म करके लव बर्ड पे आया। अच्छा। लव बर्ड के साथ रिंग नेक पे आया। और अब लव बर्ड और रिंग नेक दोनों चल रहे हैं अल्लाह के फजल से। ठीक है। तो माशाल्लाह शेख साहब आज आपसे भी इधर मुलाकात हो गई। देखिए हमने आपको पकड़ ही लिया आज इधर। बस अल्हम्दुलिल्लाह, हारिस भाई तो उनके साथ हमला एक पुराना तल्लक है। तो मेरे ख्याल हमारा तल्लक का आगाज़ आप ही बेहतर बता सकते हैं, कहाँ से शुरू हुई, कैसी हुई आपको। हम एक दूसरे के बारे में कैसे पता चला? नवीद भाई से ताल्लुक़ जो है वो कुछ अरसे से ही है, लेकिन इनसे ताल्लुक़ का फ़ायदा ये हुआ है कि इनसे मिलने से पहले जो है वो मुझे इम्पोर्टेड बर्ड पालने का बहुत शौक़ था। अच्छा। कि मैं लोकल ब्रीड कभी भी नहीं रखी, इम्पोर्टेड ही लेते थे। मैंने सिर्फ इम्पोर्टेड बर्ड लिया है आज तक। अच्छा। और इम्पोर्टेड वो भी कहाँ से सर? सर इम्पोर्टेड वो भी जो कराची से, जिसको पूरा पाकिस्तान जो है वो प्रेफर करता है कि कराची से माल नहीं लेना। इवन कराची के लोग लाहौर से माल मंगवा लेते हैं, वो भी कहते हैं अब तो इसके आप इन्हीं गाँव हैं। तो शेख साहब ने मुझे ये कीड़ा मेरा मारा कि जी आपने इम्पोर्टेड बर्ड नहीं लेना, आपने लोकल ब्रीड लेनी है। वही पैसा जो हमने बाहर वालों को भेजना है वो हम लोकल लोगों को फ़ायदा दें। ठीक है। इसमें कोई शक नहीं, जिस तरह किसी ख़ास मुल्क को मेरे ख्याल स्पेसिफाई नहीं करना चाहिए कि वो मुल्क है, लेकिन बेशुमार ऐसे ममालिक हैं जहाँ पे लोग तरले मार रहे होते हैं प्लीज़ हमसे हमारा माल ख़रीदें, क्योंकि उनके पास वाफर मिकदार में वो प्रोडक्शन तैयार होती है। तो मैं कहता हूँ हम अपने पाकिस्तानी भाइयों को क्यों ना प्रमोट करें। हारिस भाई को अल्लाह ताला ने अल्हम्दुलिल्लाह हर चीज़ से नवाजा है, अल्लाह ताला ने इनको हर चीज़ दी, तो हम क्यों ना अपने लोकल भाइयों को प्रमोट करें, क्यों ना हम उनसे माल उठाएं। देखो माल बेचते वक्त हर बंदा अपना माल बेच तो लेता है, लेकिन उनसे कोई लेता नहीं है दोबारा। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये एक नेकी का काम समझ लो, हारिस भाई ने एक काम शुरू किया है। ठीक है, तो चलें हारिस भाई माशाल्लाह आपके सेटअप का विजिट करें। जरूर। चलें ठीक है। ये नीचे देख लें, सारी इन्होंने इंडोर प्लांट्स वगैरह लगाए हुए सारा। तो ये माशाल्लाह इनका सारा ब्रीडर सेटअप है। तो अभी अंदर चलते हैं, आपको दिखाते हैं कि हारिस भाई ने क्या कुछ लगाया हुआ है। जी दोस्तों, ये हारिस भाई की एवरी के अंदर आ गए। तो माशाल्लाह ये इनका सेटअप का एक सारा ओवरव्यू है, ये देखना। तो ये माशाल्लाह इस टाइम देखें हारिस भाई अपने बर्ड्स को खुद ही सारा कुछ डाल रहे हैं। बर्ड्स को डालने के रिजवान भाई ये देखें, ये फल वगैरह जो है ये बर्ड्स को मैं खुद डालता हूँ। अच्छा। बंदा नहीं रखा हुआ मैंने इनको डालने के लिए, क्योंकि उससे केयर नहीं होती। अमरूद, सेब, गीला दाना, ये सब कुछ इनको डेली बेसिस पे मैं खुद डालता हूँ। ये सारा मेरा रिंग नेक का सेटअप लगा हुआ है।
वो सारा लवबर्ड का सेटअप लगा हुआ है। चले अब आप ये रिंग नेक वॉयलेट के के पेयर, सेटअप के बारे में कुछ बताना शुरू करें। ये वॉयलेट पेयर है जी, रिंग नेक के मेरे ब्रीडर पेयर हैं अल्लाह के फजल से। अच्छा, बिल्कुल रेडी है इस टाइम, इंशाल्लाह 15 से 20 दिन तक लेइंग उम्मीद है कि आ जाएगी। ठीक है। ये येलो हेड येलो टेल पेयर है, इस टाइम बॉक्स के अंदर है। ये ऑलिव येलो हेड येलो टेल पेयर है, ये चेक करें जी आप, इसके अंदर अभी नजर नहीं आएगी क्योंकि अंधेरा है। इधर आ जाएं। मैं अपने मोबाइल की लाइट ये येलो हेड येलो टेल ऑलिव का पेयर है जी, और ब्रीडर पेयर है अल्लाह के फजल से। ठीक है। तो इनके चिक्स और वगैरह भी सेल करते हैं इनके हमारे भाई? सबके चिक्स भी सेल करता हूँ इंशाल्लाह। ये नेक्स्ट मंथ आपको सबके चिक्स अवेलेबल होंगे। ठीक है। भाईजान ये पेयर लगा हुआ है वॉयलेट टर्कवाइस, ये ब्रीडर पेयर है अल्लाह के फजल से। ये मैंने लास्ट ईयर लिया था विद चेक्स। ये पेयर मैंने अदनान शाहजहां मीर भाई से लिया था इस्लामाबाद से, जो इंग्लैंड शिफ्ट हो गए हैं। वॉयलेट की फ़ीमेल है और वॉयलेट का स्प्लिट ग्रीन में मेल है। इसके चिक्स जितने भी आते हैं 4 या 5 वो सारे वॉयलेट आते हैं। ठीक है। ऊपर आपने देखा था येलो हेड येलो टेल ऑलिव का पेयर, ये येलो हेड येलो टेल ग्रीन में पेयर अवेलेबल है। ये भी ब्रीडर पेयर है मेरा। टाइजन वॉयलेट का एक और पेयर है, ये भी ब्रीडर है। फीमेल बॉक्स के अंदर इसकी फीमेल बॉक्स के अंदर है, माइट भी उसने लेइंग की भी हो, चेक नहीं किया। ये वाइट का ब्रीडर पेयर है। ये नीचे वाइट हेड वाइट टेल का ब्रीडर पेयर है, इसकी फीमेल भी अंदर गई हुई है और ये मेल भी चला गया है। ठीक है। ये भी आगे वॉयलेट का पेयर है, ये भी ब्रीडर पेयर है। ये नीचे येलो का ब्रीडर पेयर है, इसकी फीमेल भी अंदर है। ठीक है। ये भी नीचे येलो का ब्रीडर पेयर है। ये वॉयलेट का पेयर है, इसकी फीमेल ने लेइंग की हुई है। इसके 2-3 दिन तक चिक्स निकल आएंगे। तो हारिस भाई इन सबके चिक्स वगैरह भी सेल करते भाईजान हैं? इन सब के चिक्स मैं सेल करता हूँ आफ्टर 20 और 25 डेज। ठीक है जब हो दोस्तों, जाता है। ये वीडियो आप देखते रहिएगा। इसके लास्ट में हारिस भाई का नंबर दे देंगे, जिससे भी इनके चिक्स वगैरह लेने हो वो इनसे रब्ता कर सकता है। डिफेंस के अंदर इनका घर है, तो ये एड्रेस आपको बता देंगे। जी हारिस भाई। भाईजान ये येलो का पेयर है एक और, ये भी ब्रीडर पेयर है। ठीक है। एक ये येलो का पेयर है, ये भी ब्रीडर पेयर है। ठीक है। ये टर्कवाइज जो भी आप इसको कह लें, ये वाइट हेड वाइट टेल में पेयर है। बहुत कम पाकिस्तान में लोगों के पास ये पेयर अवेलेबल होगा। ठीक है। ठीक है। ये ब्लू का वाइट हेड वाइट टेल का मेल है और वॉयलेट वाइट हेड वाइट टेल की फीमेल लगी हुई है। इसने लास्ट ईयर मेरे पास 5 बच्चों के 2 क्लच किए हैं। ठीक है। तो हारिस भाई इस टाइम इनको फूड वगैरह में क्या चीज़ दे रहे हैं? भजन इसमें फूड में इनको मैं मिक्स दाना दे रहा हूँ। इमरान भाई ब्लूबर्ड वाले से लेके दाना उनका सबसे बेस्ट है। उसके अलावा मैं गीला दाना इनको मिक्स करके डाल रहा हूँ, जिसमें 15 से 20 किस्म की दालें और गंदुम है। ठीक है। और साथ फ्रूट मैं इनको डेली बेसिस पे दे रहा हूँ। ठीक है। तो अभी तक इनकी किसी की ब्रीड नहीं है आपके पास? अभी तक सिर्फ जी एक पेयर ने लेंग की है। ये पेयर रा का था, ये मैंने कल सेल किया है। और रा के पेयर मेरे अभी आ रहे हैं 5 से 6। ठीक है। ये मेरे पास लास्ट ईयर पट्ठों से तैयार हुआ था। इसने पहला क्लच लास्ट ईयर किया था, वो अनफर्टाइल था। ठीक है। अब ये इंशाल्लाह हफ्ते तक पेयर लेइंग करने वाला है। उम्मीद है इस दफ़ा ये फर्टाइल होगा। येलो और वाइट का किया हुआ है यहाँ पे जी ये आपने? येलो और वाइट का है। ये वाइट हेड वाइट टेल ग्रे के साथ ग्रीन वाइट हेड वाइट टेल की फीमेल लगी हुई है। ये भी ब्रीडर पेयर है। ये भी अदनान भाई से लिया था, अदनान भाई इस्लामाबाद शाहजहां मीर से। ठीक है। ये भी अदनान भाई का ही पेयर है, ये भी उनसे ही लिया था। ये भी ब्रीडर पेयर है, वॉयलेट की मादी है और येलो हेड येलो टेल का मेल है। ठीक है। इसका वॉयलेट का मेल मुझे मिल नहीं रहा, इसलिए मैंने कहा इस सीज़न इससे इसी तरह ब्रीड ले लूँ। ये पेयर भी अदनान भाई का है। ठीक है। हारिस भाई वो सामने भी मैंने कुछ सनकनौर वगैरह देखे हैं, वो भी बताएं वो क्या हैं? भाईजान ये सनकनौर के 3 पेयर लगे हुए हैं, ये भी ब्रीडर हैं। एक ये लगा हुआ, ठीक है।
एक ये लगा हुआ और एक ये लगा हुआ। अच्छा ये 3 पेयर हैं सन कनौर के, ये तीनों ब्रीडर हैं। ठीक है। एक साथ वो ग्रे का पेयर है, वो उसने लेइंग की हुई है मेरे हिसाब से, वो बॉक्स के अंदर है। ये भी ब्रीडर पेयर है? ये भी आपका? ब्रीडर पेयर है। मैंने ये पेयर, मेरे पास 60 पेयर्स थे जी, 60 में से जिनकी एवरेज 2 से 3 थी वो मैंने सेल कर दी है। अब मेरे पास 33 पेयर्स हैं, ये सारे वो हैं जो जिनकी एवरेज 4 से 5 है। तो ऊपर आपने हारिस भाई के सामने क्या लगाए हुए? वो सामने ऊपर क्रीमिनो का एक पेयर लगा हुआ है, वो भी जी ब्रीडर पेयर है, और ये वॉयलेट का पेयर लगा हुआ है, ये भी ब्रीडर पेयर है। और यहाँ पे एक अफ्रीकन ग्रे है, ये अफ्रीकन ग्रे टेम है जी, ये ऐसे ही बातें करने के लिए रखा हुआ है जी। अच्छा। बाकी ये लवबर्ड का सेटअप है, ये आपको हमारे उस्ताद मोहतरम शेख साहब जो है वो बेहतरीन बता सकते हैं, उसमें मैं कुछ भी क्वालिफाइड नहीं। जी दोस्तों, ये देखें हारिस भाई के सेटअप पे एक और ये ज़बरदस्त चीज़ हुई हुई है, आपको छोटे से सेंसर्स नज़र आ रहे होंगे। ये इन्होंने पूरा अलार्म सिस्टम लगाया हुआ है। जिस तरह आजकल कुछ दोस्तों के बर्ड्स वगैरह चोरी हो रहे हैं तो उनके लिए बहुत अच्छी चीज़ है। तो ये देखें जिसी तरीके से हाथ लगने से पहले ही इनका अलार्म बेल जो है पहले बजा हुआ है। जिस तरह और अपने बर्ड्स की अपनी हिफाजत खुद करनी है। ये देखें अलार्म आपका के साथ सिक्योरिटी कंपनी से जो है वो फ़ोन आ गया अलार्म के बजते ही विदिन 30 सेकेंड। ठीक है। अस्सलाम वालेकुम जी। तो ये देखें दोस्तों, आप इस तरीके से भी अपना सारा ये सेटअप सिक्योर कर सकते हैं इसके अंदर अलार्म सिस्टम लगा के।